हेलो भाई लोग। आज रेलवे मैथ की बात करते हैं। ये आदित्य रंजन सर की बुक है। बहुत बढ़िया बुक है, पूरी प्रीवियस ईयर बहुत बढ़िया क्वेश्चंस दे रखे हैं। इसका एमआरपी 395 रुपये है, लेकिन ये आपको मार्केट में 250 से 280 रुपये तक की मिल जाएगी। टाइप वाइज कंटेंट दे रखा है इसका, सारे चैप्टर कवर हैं। बहुत बढ़िया बुक है। उसके बाद ये लास्ट में आपको 2020 क्वेश्चंस का सेट दे रखा है प्रैक्टिस के लिए। और ये देखिए, ये परसेंटेज बिल्कुल पूरा प्रीवियस ईयर। ये देखिए, इसकी सारे टाइप वाइज हैं। अब इसके ये सॉल्यूशंस दे रखे हैं। सॉल्यूशन भी बहुत अच्छे इजी ट्रिक में दे रखे हैं। तो ये तो बहुत बढ़िया बुक है मेरे हिसाब से। ये देखिए, आदित्य रंजन सर की फॉर्मूला बुक, आरपीएफ वॉरियर, सीजीएल वॉरियर, लेकिन रेलवे के लिए आपके लिए सबसे बेस्ट बुक ये रहेगी। धन्यवाद।